نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا اللهم ربي زدني علما امين جی چلیں آیت نمبر ہم متقین تک الحمدللہ ہم نے کر لیا تھا آیت نمبر تین کرتے ہیں آج انشاءاللہ الذین اس میں موصول ہے اور اس میں موصول ہے الذی کا جمع مذکر ہے پھر الذی الذانی الذین اور اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں وہ کے طور پہ وہ سب لوگ اس کے بعد آتا ہے یؤمنون یؤمنون جو ہے فعل مضارع ہے جمع مذکر غائب ہے اور فعل مزید فی سے ہے یہ اور افعال سے ہے اور اس کا ہاں جی نوشین یہ بھی بتا دیں کہ جب بھی ہم ضمہ والا ہمیں نظر آئے گا فعل مضارع تو what does it mean کہ کتنی possibilities ہیں اس میں ضمہ والا مضارع جو ہے وہ اس کی basically جو ہے four possibilities ہو سکتی ہیں یا مضاروں کا مجھول ہو سکتا ہے چاہے ثلاثی مجھول چاہے ثلاثی مزید بھی ہو اس کا مجھول ضمہ سے ہوگا لیکن اس کے پھر عین کلمے کے اوپر فتح آئے گی ہاں اور یہاں پہ تو ہمیں جو ہے کسرہ نظر آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے مجھول نہیں ہو سکتا اور کیا کیا پوسیبلٹی ہیں اگر کسرہ آ رہی ہے تو پھر یہ فعل مزید فی کے پہلے تین ابواب میں سے ہو سکتا ہے صحیح پہلے تین ابواب میں اگر ہم ایک ایک کو کریں تو سیکنڈ باب میں شدہ آتی باب تفعیل اس پہ شدہ نہیں ہے تو وہ ہمارا پھر باب مفعلت جو ہے اس میں ہمارے پاس ایک اضافی الف آتا وہ بھی اس میں اس لیے سیکنڈ اور تھرڈ باب جو ہے اس میں سے ہم پھر مائنس کر دیتے ہیں ہمارے پاس پھر بچتا ہے فرسٹ باب اب فرسٹ باب میں جب ہم اسے پلیس کر کے دیکھتے ہیں تو اس کا حمزہ وصلی جو ہے وہ حمزہ اصلی جو ہے باب افعال کا حمزہ اصلی جو ہے جب ساکن کے ساتھ یہ آ رہا ہوتا ہے دو ساکنات اکٹھے ہو جاتے ہیں تو ایک ڈراپ ہو جاتا ہے تو اس لیے یہ یؤمنون آ رہا ہے وہ ایک چھپ جائے گا روٹ ورڈ کیا ہے اس کا حمزہ میم نون ٹھیک ہے امن صحیح ہے افعال میں ہم ڈالیں تو منع بن جائے گا ہاں باب افعال میں ڈالیں تو یہ بن جائے گا یعنی باب افعال کا فعل مضارع ہم کر رہے ہیں نا آمنا آمنا یؤمنو رائٹ اس طرح بنتا ہے نا پھر اگر اس پہ نہیں اگر اگر مضارع میں ڈائریکٹ ڈالیں ہم مضارع میں اگر ڈائریکٹ ڈالیں گے تو یؤمنو ہاں تو اس طرح سے بنے گا ہاں یؤمنو اس طرح بنے گا نا ٹھیک ہے اوکے جی آمنا یؤمنو یؤمنو ہاں تو اب یہاں پہ چونکہ حمزہ ہے اس طرح تو حمزہ کو حمزہ چونکہ ڈیلیکیٹ لیٹر ہے نا ہم نے پہلے بھی بات کی تھی اس کو واو کی ساکھی دے دی جائے گی ایگزیکٹلی تو یہاں پہ ہم نے ایک واو لگا دیا اس طرح سے تاکہ وہ حمزہ کو جو ایک چیئر دے دی ابھی بیساکھی دے دی ٹھیک ہے یؤمنو ہو گیا یہ بس سمپلی بس یہ بن گیا یؤمنو تو یؤمنو پہلا صیغہ ہے اور یؤمنانی یؤمنون نہیں سوری ہاں یؤمنانی یؤمنون اس کا یہ کیا کہتے ہیں فعل مضارع معروف فعل مضارع معروف جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے یہ ٹھیک ہے یؤمنون ایمان لاتے ہیں اور یہ پریپوزیشن لیتا ہے ب کی ٹھیک ہے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو آمنا یؤمنو ہے یہ ب کی پریپوزیشن لیتا ہے اوکے اس کے فوراً بعد با آنا آنا ہے
लाजिम आएगा, सही। और इसका मतलब होता है किसी चीज पर ईमान लाना, तो किस चीज पर ईमान लाने की यहाँ बात हो रही है? पर बिलगैबी, बिलगैबी जो है हमारे पास इस्म है, और बाजे हम अलग कर देंगे, अलगैब अलगैब बाजे भी हर्फ जारा है, और अलगैब जो है वो मजरूर इस्म है और मुआरफा है, है? मजरूर अच्छा हाँ ठीक है, मजरूर, ठीक मजरूर है, हरफे जर की वजह से मजरूर है, ठीक है। मजरूर मुआरफा है, और इसे वाहिद मुजक्कर नहीं, मुआरफा हाँ सही मजरूर। है, ठीक हो गया। हाँ मुजक्कर है, वाहिद है, मारिफा है, मजरूर है, बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा यू मीन यहाँ पे बिलगैबी, गैब पर ईमान लाते हैं। कंटिन्यूएशन है, मतलब वा हर्फ हर्फ अतफ है जो कि आगे अगले जुमले को, इन दोनों जुमलों को, अल्लज़ीना यूमिनूना बिलगैबी एक जुमला हुआ, और वा युकीमुना सलात दूसरा जुमला हुआ। वा जो है हर्फ अतफ ये है पहला जो कि जुमला इन हो दोनों गया, को ये कर, एक जुमला है, वह उसको जोड़ रहा है अगले जुमले के साथ, ठीक है। वह यकीमून, तुमेनूना बिलगैबी, तो ये जो है जुमला फेलिया के तौर पे आया है। युमिनूना के अंदर जो है एक चीज जो मैंने मिस की थी, इसके अंदर फाइल क्योंकि छुपा होता है, और तो इसके अंदर फाइल छुपा हुआ है, तो किस किस के और अंदर फाइल छुपा हुआ होता है? यू आ देखिए, पहले पहले और चौथे सीगे को छोड़ के बाकी सब के अंदर, बाकी अगर सबके पहले अंदर। के बाद मरफू इसम आ रहा है तो दैट मींस उसका फाइल निकल के बाहर आ गया है, बट बिल्कुल फाइल जो है उसके अंदर छुपा हुआ है, और बिल्कुल ठीक है। बिलगैब फूल के तौर पे आया है। हाँ, तो यानी पहला और चौथा सीगा कौन सा था? मुजक्कर वाहिद गायब और मोनस वाहिद गायब का, क्योंकि इसके चांसेस रहते हैं कि अगर ये आ रहा है तो मतलब फिर भी इसके बाद जो फाइल है वो जाहिर होकर आ जाए, और फिर वो हालत रफा का कोई इस्म होना चाहिए तभी वो फाइल होगा, ठीक है। वरना अगर नहीं है कोई मरफू इस्म तो उसका भी फाइल उसके अंदर ही है, ठीक है। अंदर होता तो है ये ऑलरेडी, लेकिन इसमें ये होता है कि यानी अगर फेल शुरू में है तो वो मुजक्कर वाहिद गायब ही आता है, चाहे आगे तस्निया हो, जमा हो, कुछ भी हो। और यहाँ मोनस का भी मोनस वाहिद गायब ही आता है, चाहे आगे कोई भी नंबर हो, नंबर को फॉलो नहीं करता। तो इस सूरत में अगर तो अगर कोई मरफू इस्म नहीं होगा आगे, तो फिर हम कहेंगे कि वो इसी में छुपा हुआ था फाइल भी, लेकिन आ भी सकता है, ठीक है, इन दो सूरतों में, वाहिद मुजक्कर गायब और मोनस वाहिद गायब में। लेकिन अगर दूसरा सीगा आ जाए तस्निया का या जमा का, तो फिर तो डेफिनेटली उसके अंदर ही फाइल हम समझेंगे, ठीक है। और वो हम कहेंगे कि जमीर है, इस तरह से कह देते हैं कि कुछ कहते हैं वावुल जमा, जैसे नायला भी कहती होते हैं वावुल जमा, और कुछ इसको इस तरह से बोलते हैं कि युमिनूना में हुम जो है ना वो जमीरे मुस्ततिर है, फाइल कौन सा है इसका? हुम, ठीक है, क्योंकि वो ईमान लाते हैं तो उसको हम कहते हैं, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तानी स्टाइल में उसको वावुल जमा कहते हैं, कि फाइल कौन सा है इसमें, कौन है काम करने वाला, ठीक है, फाइल कौन सा है, तो वो कहते हैं कि जमुल वाव या वावुल जमा कहते हैं, जमा की जो वाव है, वावुल जमा, ठीक है, वावुल जम को फाइल कहते हैं कुछ, और कुछ कहते हैं कि हुम की जमीर फाइल है इसमें, जो अरेबिक स्टाइल है ग्रामर का उसमें हुम की जमीर कहा जाता है उसको, कि हुम की जमीर इसका फाइल है। और जुमला फेलिया में एक फेल और फाइल इसके अंदर ही है, और मफरूल यहाँ पे मफरूल नहीं इसको कहते, फिर बा के साथ जब वो आ जाता है, क्योंकि मफरूल को तो हालत नसब में होना चाहिए ना, लेकिन ये हमें बा की वजह से हालत जर में नजर आ रहा है, तो बा के साथ जब सिला के साथ आ जाता है तो उसको मुतालिके फेल कहते हैं, उस सूरत में बिलगैब को मुतालिके फेल कहेंगे, मफ़ऊल नहीं कहेंगे, ठीक है। तो इसमें फाइल और मफ़ऊल भी है और मुतालिके फेल भी है, तो ये पूरा जुमला फेलिया बन गया हमारे पास। गैब पर ईमान लाते हैं, ये गैब पर ईमान रखते हैं। जज़ाकअल्लाह खैर नौशीन। मैं चाह रही हूँ कि अगला कोई और करे। मैं सिर्फ जरा मुस्ततिर लिख के दिखा दीजिए।
مستتر ميم سين تا تا را مستتر छुपी हुई मस्तुरात नहीं होता जवेरिया जो लस मस्तुरात क्या होता है सतर नहीं होता लस सतर क्या होता है सतर है ना इस तरह लिखते हैं ना सतर यानी छुपाने की जो चीज होती है ना हमारा सतर नमाज में सतर क्या है क्या पार्ट्स ऑफ बॉडी हमें छुपाने हैं राइट तो सतर का मतलब होता है छुपाना अल्लाह ताला का नाम है अस्सत्तार और सतीर है ना छुपाने वाला तो मुस्ततिर छुपी हुई मफ़ऊल के है ये मुस्ततिर ठीक है छुपी हुई ज़मीर मस्तूरात ख़वातीन के लिए लफ्ज़ बोला जाता है सुभान अल्लाह औरतों के लिए जितने भी लफ्ज़ बोले जाए ना अगर लफ्ज़ी मतलब ही हमें देख लें तो उसका मतलब होता है छुपी हुई चीज तो वो पर्दे का कॉन्सेप्ट वहां से भी निकलता है मस्तूरात कह लें इसका भी मतलब छुपी हुई होती है और औरत कह दें तो औरत का भी मतलब छुपी हुई चीज ही होती है छुपाने वाली चीज एनीवेज ठीक है अगला कौन करेगा वो यकीमुन सलात शाबाश जल्दी से आ जाए कोई और जजाकिल्ला खैर नौशीन बहुत अच्छा आपने एक्सप्लेन किया माशाल्लाह जी जी मैं करूंगी सर सादिया आए बिल्कुल जी यकीम सही करना है पूरी अगली बाकी जो आयत बची नहीं नहीं यकीमुना को कर दें बस ये क्या चीज है इसको समझा दें सही यकीमुना ये भी गैर सही अफाल है इसका रूट पर काफ वाव मीम है और ये बाब दाराबा से है जी ठीक है बाब दाराबा से जैसे आएगा कावामा यकवीमु केवाम केवामन तो इसका ट्रीटमेंट किया नहीं तो सादिया एक मिनट आगे जाने से पहले मुझे ये तो बताइए कि मुझे दम्मा वाला एक या नजर आ रहा है तो मैं इसको क्या समझू कैसे समझू क्या मजहूल है ये क्योंकि दम्मा तो शुरू में मजहूल पे होता है ये वही जो बताया था चार पॉसिबिलिटी हो सकती है पेश आने तो वो यही है कि या तो वो बाबे इफाल से होगा और या वो मजहूल क्यों नहीं हो सकता हाँ ये वाला मजहूल क्यों नहीं हो सकता वो आइन कलीमा को देखते हैं ना कसरा है जी फेले मुदारे में मजहूल में आइन कलीमा पर फतहा होता है लेकिन यहाँ पर फतहा नहीं है ठीक है तो इसका मतलब है कि ये मजहूल नहीं है सही और बाकी तीन पॉसिबिलिटीज बाकी ये बाबे या तो इफाल से होगा और या फिर ये तफईल से होगा और तीसरा जो है वो मफाला ये है तीन जो है पॉसिबिलिटी उसकी आने की दम्मा आने की और चौथी जो मजहूल तो ये चारों नहीं है तो इस वजह से हम इसको करेंगे कि ये चारों नहीं है मजहूल नहीं है क्योंकि कसरा है दम्मा ने फतहा नहीं है मजहूल नहीं है और बाब मुफाला नहीं है क्योंकि मुफाला में तो फाला युफाइलु एक लाजिम अलिफ होना चाहिए था अलिफ भी नहीं नजर आ रहा और बाब तफईल से होता फाला युफाइलु तो उसमें तशदीद होनी चाहिए थी वो भी नहीं है तो तीन नहीं है हाँ चौथी तो है ना हाँ बाब इफाल से है ये ठीक हो गया तो आपने रूट वर्ड मुझे ऑलरेडी बता दिया था काफ काफ वाव और मीम काफ वाव मीम ठीक है अब इसको बाबे इफाल में डालें जी सीधा उसमें डाल दें ठीक है उसको ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं है कामा युकीमु कयामन क्यों नहीं है बिल्कुल ये मुदारे है ना तो डायरेक्ट मुदारे बताइए बस अक्वामा मुदारे में अक्वामा युकीमु युक्विमु सही ये हमारे पास आ गया ठीक है पहले मुदारे में डायरेक्ट डाल रही हूँ मैं युक्विमु इस तरह से आ गया बाबे इफाल के वजन पे डालने से ठीक है अब बताइए और उसके बाद फिर ये बन गया उसमें एक ये भी था कि बाबे इफाल और बाबे इस्तेआल में जब भी कोई अजवफ मादा होगा यानी कि ये जो सेंटर में वाव है तो इसका जो मजदर बनेगा हर मजदर तो हम लोग डिस्कस नहीं करते ना तो वो बता रहे थे कि उसका जो मजदर होगा वो गोल ता के साथ आता है जैसे एकामा युकीमु एकामतन ये भी एक है कि गोल ता के साथ आता है ये हाँ बिल्कुल ठीक है बाबे इफाल और बाबे इस्तेफाल की स्पेशलिटी है कि इसका जो मजदर आएगा वो गोल ता के साथ आएगा जजाकिल्ला खैर ठीक है अच्छा अब इसको हम लोग करते हैं सॉरी ये चीज रिपीट करें आपकी स्पेशलिटी है सादिया जैसे जैसे वो कोई अजवफ मादा हो ना अजवफ का मतलब यानी कि सेंटर वाला जो हरूफ इल्लत होगा ना तो उसका उसकी निशानी ये होती है कि उसका जो मजदर बनता है ना वो गोल ता के साथ बनता है और उसकी एग्जांपल अच्छा, हम देख लेते हैं लेकिन सॉरी
ये गोल था तो मोनस की निशानी नहीं होती, तो इसमें सारे हाँ हर्फ लफ्ज मोनस होते हैं इस इसमें, मस्दर, हाँ मस्दर, इसमें मस्दर की बात कर, मस्दर सारे मस्दर मोनस होंगे इसके। अजवफ में जो आएंगे, जो अजवफ के होंगे बाबे इफ़ाल में या बाबे इस्तिफ़ाल में जो आएंगे, क्योंकि देखिए बाबे इफ़ाल का मस्दर क्या है, नॉर्मल अफ़ाला युफ़ईलु इफ़ालुन, ठीक है ना, जी इफ़ालुन, वहां तो कोई गोलता नहीं लग रही, इफ़ालुन जी है मस्दर, ठीक है। लेकिन सादिया बता रही है कि अगर वो जो फेल है ना वो अजवफ फेल होगा तो इफ़ाल उनके पैटर्न पे नहीं आएगा उसका मस्दर, ये बता रही बोलता है। के साथ जैसे फिर वो अकामा युकीमु इकामतन हो। इकामतुन, जी इफ़ाल उनके बजाय इकामतुन होगा। और कोई एग्जांपल दे दें सादिया, एक दो। अजाबा युजीबू और इजाबतन, ये भी एक है। जरूरत जीम क्या है वाओ सादिया? दाल, हाँ जीम जीम वाओ वाओ और दाल, बा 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 अजाबा, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, अजाबा, जीम वाओ बा रूट वर्ड है, ये भी वही अजवफ ही है ना, सेंटर में आ गया जी जी वो हरफे इल्लत, तो अजवफ है, तो इसका बाबे फाल में डालेंगे तो बनेगा अफाला से ना, तो इजाबा जैसे इकामा बना रहे, ठीक है, अफाला अजाबा युजीबु इजाबतुन का, इजाबत। हाँ जवाब देना, इजाबतुन बनेगा मस्दर। एक और मिसाल दे दें कोई सादिया, और फिलहाल जहन में नहीं आ रही, शीन बुक वाली बुक ले में लें, तो है शीन नहीं। या रॉ, सॉरी शरा, शीन या रॉ, हाँ इससे बनता है राव, इशारा, अशारा युशीरु इशारा, इशारतुन। जी ये भी अजवफ ही है ना, बीच में या आ रहा है ना, तो जी इसका जो मफ ऐसे ही, जी साथ जी जवेरिया। जी ऐसे रॉ वाओ दाल अरादा बिल्कुल युरीदु हाँ, काफी ज्यादा कुरान पाक में इरादतन, इस्तेमाल हुआ है, हाँ जजाकिल्ला खैर। हाँ बिल्कुल, और रॉ वाओ दाल ये भी अजवफ है, ठीक है, और जब इसको बाबे इफ़ाल में डालेंगे तो अफ़ाला युफ़िलु इफ़ाल उनसे, ये इरादुन नहीं बनता, इरादतुन बनता है, गोलता के साथ आता है, तो अजवफ जो होंगे बाबे इफ़ाल के अजवफ, उनका जो मस्दर बनेगा वो गोलता के साथ बनेगा, बाबे इफ़ाल के भी और बाबे इस्तिफ़ाल के भी, ठीक हो गया जी। ओके जजाकला खैर। वही आगे चले साथी, आगे चले, हम कहाँ पे पहुंचे थे, हम वो कर रहे थे युकविमु, अकवाम, हाँ युकविमु अकवाम तक पहुंच, युक्तिविन, युकविमु। अच्छा अब इसका ट्रीटमेंट करना है तो युक वीमू। अब हाँ यहाँ पे ये युक जो वाव है, कुछ जी, कुछ मैं मिक्स कर रही हूँ, कुछ नहीं नहीं इसी ठीक को है, बिल्कुल ट्रीटमेंट ठीक जा करना, रही है, युक अकवामा वीमू, युकविमु, अफ़ाला युफ़ईलु के वजन पे हमने डाला तो युकविमु बन गया, ठीक है। अब जाहिर है ये वीमू, है हरफे इल्लत, तो इसको ट्रीट करना है ना, करें ट्रीट, कैसे करते हैं हरफे इल्लत को ट्रीट? ये इससे पिछला जो है ना साकिन है, तो इसकी हरकत पीछे को दे दी तो बिल्कुल युकीमू यहाँ दे बन गया। दी, हाँ हाँ नहीं यहाँ युकीमु यहाँ कैसे बन गया अगले अगले स्टेप पे बनेगा, अभी नहीं बना। अभी तो इतना ही बना है बस, हाँ युकीविमु बना, तो इसकी हरकत इसको दे युकी, जी दी सही, तो फिर इसको खत्म कर देते हैं, हाँ खत्म कर देते हैं, सही। और उसके बाद उसके कंपेटिबल हम लोग कसरा है तो या आ जाएगी, बिल्कुल यहाँ ठीक है, पर राइट, यहाँ पर या या आ आ गई जाएगी, तो युकीमु बन गया। युकीमु बन गया, सही, तो अकामा युकी युकीमु और इकामतन इसका मजदूर बन गया, और अब युकीमु युकीमु, हमारा वाहिद का बना सीगा है ना, इससे पूरी गर्दान चलाई जा जी सकती सही, है, तो ये जो है ये क्या है, क्योंकि जमा का सीगा है ना ये ये जमा तो। का है ना, युकीम जमा का सीगा है जी, तो इसको युकीमु जमा बनाने के लिए वही वाव है, तो ये जमा बन गया, यहाँ युकीमू पे ना वो वाओ और अलिफ को कायम करते वाओ। हैं, और फेल और फाइल दोनों इसके अंदर ही हैं है ना, अंदर ही है, जी फाइल जी कौन सा है बिल्कुल, इसका, हम छुपा हुआ इसमें, हुम, हाँ और वैसे जमीरे वाउन भी मुस्ततिर, अभी जो आपने हाँ बताया था, उसको कहते हैं, हाँ युक जमीरे, मिनिमम हाँ इसका फाइल है मुस्तत, जमीरे मुस्ततिर, ठीक है, छुपी हुई एक जमीर है, ता की हुम की जमीर छुपी हुई है, जमीरे मुस्ततिर हुम इसका फाइल है, ऐसे बोलते हैं, ठीक है, जी हुम छुपी हुई इसके, ठीक है, तो वो कायम करते हैं, क्या कायम करते हैं जी। सलाता नमाज। अब ये सला जो है ये तो वो है ना मस्दर नहीं होगा, ये सलाता नमाज की तो जिंस नहीं है ना कोई, क्या ऐसे ही है,
सलाता, मजदर सलाता ये हाँ मजदर होगा ना, इसकी तो जिंस हाँ नहीं है ना नमाज ठीक है, में। सल्ला युसल्ली, हाँ रूट वर्ड वही है, जी सही है। और ये वो है मफूल है मफ़ऊल ना, है, इससे युकी हालत हूं नसब का। में है, जी बिल्कुल ठीक है, जी नमाज कायम करते हैं, ठीक जी है। बारकल्लाहु फीक, अल्लाह जी जज़ाकल्लाह खैर, नहीं कोई और करेगा, और कोई आए शाबाश आगे, युनफिकूना को एक्सप्लेन कर दे इसी तरह से, फिर उसको जोड़ बाद में लेते हैं फटाफट। युनफिकूना को कौन करेगा? जी मिस्टर फत जी माशाल्लाह बारकल्लाहु फीकी, जी जी फिर वही बात है ना कि दम्मा नजर आ रहा है ना। इसका इसका रूट वर्ड है जी। तो ये चार सूरतें आपकी हो सकती हैं, या ये मजहूल, या बाबे इफ़ाल, या तफीलुन, या मफालतुन। तो बिल्कुल ये बाबे इफ़ाल में हम इसको करके बेसिकली रूट वर्ड है नून फा काफ, और ओके जब इसको हम डालेंगे बाबे इफ़ाल में तो ये अनफाका और यूं फिको हो जाएगा, और यूं फिको से हम इसकी गर्दान चलाएंगे, यूं फिको, यूं फिकानी और यूं फिकोना, और ये यूं फिकोना इसमें ये यूज हुआ है। ये वाव जो है ये आपका इस फाइल इसमें छुपा हुआ है, यानी और जो ये खर्च आसान करते था, हैं इसमें कोई हरफ इल्लत नहीं आया था ना, तो इसमें कोई हरफे ट्रीटमेंट नहीं इल्लत करना नहीं है पड़ा। जी, इसमें हरफे इल्लत नहीं है। और इसमें मुझे एक सवाल पूछना था, वो पिछले से रिलेटेड, आपने कहा कि नंबर एक और नंबर चार में फाइल हाँ छुपा नहीं होता, तो माजी में भी क्या ऐसे ही होता है या माजी का डिफरेंट नहीं है नहीं ऐसे ही ये? होता है बिल्कुल। तो ये शीबा, अच्छा ये जुमला ठीक है फेलिया का रूल है, यानी देखो जुमला होता है ना, हमें एक जुमला देखना है कि जुमला जी इस्मिया जी है या जुमला फेलिया है। ठीक है, जी जुमला फेलिया वो होता है जो फेल से शुरू हो। ठीक, तो जब फेल से शुरू ठीक होगा, जी फेल ठीक है, से भी हो सकता है, तो वो फेल माजी मुजारे भी होगा या मदारे भी हो, ठीक बिल्कुल। है तो उसका रूल ये ठीक होता है शीबा कि उसमें ना, जब फेल शुरू में आता है ना, ठीक है, तो वो लाजिम वाहिद जी का ही आएगा। फेल शुरू में आए तो लाजिम वाहिद का ही आएगा, ये रूल होता है। ठीक है, और चाहे चाहे उसका काम कर, फेल मैं कह रही हूँ काम, चाहे काम करने वाला वाहिद है, तस्निया है, जमा है, कुछ भी है, वो नंबर को फॉलो नहीं करता। ठीक है, जैसे मैं कहूँ ठीक कि है बहुत सारे आदमी आए, मैंने कहना है बहुत सारे आदमी आए। ठीक, तो आए का क्या है, फेल माजी बोल रही हूँ मैं ना, है ना, आए, जा, ठीक जी है, जी जा, ये है फेल माजी। मैं आगे बेशक रिजालुन कह रही हूँ, बहुत सारे मर्द, ये जमा मैं यूज कर रही हूँ, राइट, लेकिन ठीक फेल है अगर शुरू में करना है तो वाहिद ही करूंगी, ये रूल बता रही थी मैं। ठीक है, ठीक है हाँ, ये पहली शक्ल, या जैसे अगर जा आ की बजाय मैं इसको कन्वर्ट कर दूँ, ज़हबा, गए, राइट, बहुत सारे मर्द गए, तो फिर भी ये, अब हालांकि बहुत सारे हैं तो ठीक है जमा का सीगा नहीं लगाना, सिंगुलर सीगा ही लगेगा, ज़हबा रिजालुन, ये इस तरह से ठीक होगा। है ठीक है, अच्छा, नंबर को फॉलो नहीं करता लेकिन जेंडर को फॉलो करता है। अगर मैंने कहना है कि बहुत सारी ख्वातीन गई, ठीक निसा उन कहना है, निसा उन, बहुत सारी ख्वातीन, ठीक है, तो क्या बोलूंगी बताइए। जाआत नहीं, जाआत हाँ, जाअत, बिल्कुल जाअत, चले इस तरह कर देते हैं। ठीक है, जाअत ऐसे आएगा, जाअत निसाउन, हालांकि ये सिंगुलर है, ठीक है, सिंगुलर है, और इसी तरह जहाबत, अगर वो दूसरा वाला फेल लेना है तो खबर जहाबत निसाउन, तो ये पहला सीगा है यानी मुजक्कर वाहिद गायब का, और ये चौथा सीगा है मुअन्नस वाहिद गायब का, यही आता है। अच्छा, ये आए तो चांसेस हैं कि आगे तस्निया भी हो सकता है, जमा भी हो सकता है, और यानी आगे फेल फाइल उसका आगे आ सकता है। लेकिन अगर आपको यहाँ ठीक पे है अगर आपको यहाँ पे नजर आए, एक मिनट, ये मैं पहले रब कर लूँ सारा। अगर अब जहाबा हम यूज कर रहे थे ना, जहाबा, जहाबा, जहाबू, फेले माजी में, जी जी है ना, तो अगर आपको जहबू यहाँ ये नजर जी आ रहा है, जी जहाबू, आपको ये नजर आ रहा जहबू है, ठीक है, ये ये कौन जमा सा का सीगा सीगा है, है, ये नंबर थ्री सीगा ये है ना, नंबर थ्री, बिल्कुल जी तो अब देर इज नो चांस कि आपको आगे कोई फाइल नजर आए, नो, आगे ओके कोई ठीक है फाइल नहीं समझ आ होगा, गया, आप ठीक है उसका जजाकल्ला फाइल खैर उसके अंदर ही मानेंगी, फॉर श्योर।
उसका फाइल उसके अंदर ही है लाजिम, यहाँ कोई फाइल नहीं हो सकता, ठीक है? क्योंकि फाइल किसके अंदर, अगर फाइल आगे होगा तो फिर कौन सा सीगा आएगा, पहला या चौथा, पहला या चौथा जी। अगर मुज़क्कर फाइल होगा तो फिर पहला सीगा उसके साथ आएगा, मोनस फाइल होगा तो चौथा सीगा आएगा, राइट? ओके ठीक है, हाँ ठीक है, समझ आ गई। और दूसरी बात भैया की, भैया की, और लेकिन अगर पहला या चौथा आए तो उसके भी चांसेस हैं। अगर मैं खाली इस तरह ही कहूँ ज़हबत, मैंने पहला चौथा सीगा इस्तेमाल किया, ठीक है, ज़हबत, तो इसमें जरूरी नहीं है कि आगे कोई फाइल है, आ भी सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस तरह भी कह सकती हूँ, ज़हबत मुस्लिमतुन, क्या मतलब है इसका जी, क्या मतलब है इसका? एक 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 मुसलमान औरत गई, ज़हबत दाखिल नहीं गई, गई। ज़हबा का मतलब गया, गई गया, ठीक है, एक मुसलमान औरत गई, गई, ठीक है। ये इस तरह भी हो सकता है, ज़हबत मुस्लिमा तानी, इस तरह भी हो सकता है, आप तस्निया भी लगा सकती हैं, क्योंकि ये मुसलमान औरतें गई, दो मुसलमान औरतें गई, ज़हबत मुस्लिमातुन, आप इस तरह भी कह सकती हैं, सारी मुसलमान औरतें गई, ठीक है, हाँ। और आप इस तरह भी कह सकती हैं, खाली ज़हबत भी कह सकती हैं, इसका क्या मतलब होगा? वो एक औरत गई, ठीक, हाँ, उसमें फिर हम कहेंगे कि इसमें ज़मीर जो है ना वो छुपी हुई है, राइट, तब हम बोल लेंगे ये लफ्ज कि इसके अंदर ज़मीर मुस्ततिर है। यहाँ फाइल कौन है? पेज 78 और 79 में इसके साथ दिया हुआ बुक पे, तो ये मैंने तस्वीर भी सेंड की है, मैंने पिक्चर्स। हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन इस तरह प्रैक्टिस शायद करने से ज्यादा अच्छी समझ आती है, वहां से पढ़ा हुआ हमने दो दफा, ठीक है। तो यहाँ तो अब हमें बात क्या समझ आई है कि जब आपको यानी वाहिद पहला या चौथा नजर आए, मोनस वाहिद का या मुजक्कर वाहिद का सीगा नजर आए शुरू में, तो उसका जो फाइल है ना आगे, वो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। यहाँ देखिए मैंने आपको मिसाल दे दी कि यहाँ खाली मैं ज़हबत बोलूं तो कोई फाइल आगे आया तो नहीं है, तो इसका मतलब होगा कि फिर फाइल इसके अंदर ही छुपा हुआ है, हिया की ज़मीर छुपी हुई है कि वो एक औरत गई। लेकिन मैंने आपको लगा के बता भी दिया कि ज़हबत मुस्लिमतुन भी हो सकता है, फिर होगा कि एक मुसलमान औरत गई और उसका फाइल जाहिर होकर आ जाएगा शाह सामने, उसको कहते हैं फाइल जाहिर है, ठीक है। और इस सूरत में अगर कुछ भी ना, काफी प्रैक्टिस की थी काना के साथ भी, हाँ हाँ काना के साथ, हाँ वो तो काना की वजह से प्रैक्टिस कर रहे थे, बिल्कुल कि उसका जाहिर अगर होके आए तो फिर इस तरह से दरमियान में आता है ना, जी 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 बिल्कुल ऐसे ही था, बिल्कुल सही। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि पहला और चौथा सीगा अगर हो तो उसका फाइल सामने हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, लेकिन इनके अलावा कोई आ जाएगा तो डेफिनेटली उसके अंदर ही फाइल है, क्योंकि शुरू में ना तस्निया का सीगा आ सकता है ना जमा का सीगा आ सकता है, शुरू में हमेशा वाहिद का ही रहेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चले भैया के। तो युन्फिकूना जमा का सीगा है, ठीक है, तो इसका हम क्या करेंगे, इसका फाइल इसके अंदर ही मान लेंगे जी जी। बाकी अब ये बाकी आयत करूं, वमिम्मा रज़ाकनाहुम, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। शिबा वैसे ही ना युकिनूना का भी आ रहा है, उसका भी कर दें, सेम फॉर्मेट पे आ रहा है ना युकिनूना, कहां युकिनूना भी है ना इसी में, वो अगली आया है, अगली आयत है वो, तो अगली आयत है, अगली दफा करेंगे। अच्छा ठीक है, अच्छा अब ये अब वमिम्मा ये वाव जो है ये हर्फ अतफ, ठीक है, और मिन और माँ से ये बना, मिन माँ जो है वो इस्म मौसूल और मिन हर्फ जर, ठीक है, तो ये यानी कि इसका अगर हम इकट्ठा करें तो मिन और माँ ये जर और मजरूर भी होते हैं, और माँ जो है
وہ اسم موصول ہوگا, یعنی کہ جو آگے بات ہے یہ رزقناہم یوفقون, یہ اس کا صلہ آ جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, اسم موصول ماں اور رزقناہم یوفقون اس کا صلہ صلہ آ جائے گا. ٹھیک ہے, اور اب رزقناہم یہ کیسے بنا, یہ آپ کا ہے مطلب ہم نے رزق دیا, ہم تو اس میں ضمیر ہے, ضمیر جو جمع کی ضمیر ہے, ٹھیک ہے, اور رزقناہم یہ ہے ماضی کا, یہ بیسیکلی اس کا روٹ ورڈ ہے را زا اور قاف, یعنی کہ رزقہ اور یرزقو, اور رزقہ سے ہم نے اس کی ماضی کی گردان کا رکا رزقو رزقت رزقتا رزقنا رزق رزقتا رزقتما رزقتم رزق رزقا رزقا رزقو رزقت رزقتا رزقنا. نہیں نہیں نہیں, گڑبڑ ہو گئی, گڑبڑ ہو گئی. رزقتا, ہاں دیکھیں تیسرا, دیکھیں رزقا رزقا رزقو وہاں تک تو ٹھیک ہو گئی, رزقت تیسرا, چوتھا صیغہ رزقت رزقت رزقتا, ہاں یہاں گڑبڑ ہو رہی تھی, رزقنا بالکل, رزقتا رزقتما رزقتم رزقتی رزقتما رزقتن رزقتو رزقنا. ایگزیکٹلی, تو رزقنا, ہاں رزقنا یوز ہوا یہ جمع, رزقنا جمع متکلم. فعل ماضی کی جب ہم گردان بنا رہے ہوتے ہیں نا, تو پہلے پانچ صیغے جو ہیں ان کا لام کلمہ متحرک رہتا ہے, چھٹے سے آخری تک جو ہے وہ پھر ساکن رہتا ہے. صحیح, اس طریقے سے اگر ایک دفعہ نہیں پہل, نہیں لیکن پہل رزق رزقت ہے چوتھا لام ساکن, لام کلمہ متحرک رہے گا رزقت میں, تو وہ تا جو ساکن آیا ہے وہ لام کلمے کے بعد ایڈیشنل آیا ہے. گڈ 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 نوشین, ویری گڈ, کیونکہ وہ لام کلمہ سے مراد ہمارا یہاں پہ کیا ہے, قاف, رائٹ, یہ مراد ہے نا. تو جب آپ کہہ رہی ہیں نا چوتھا صیغہ شیبہ, تو آپ کیا کہہ رہی ہیں, رزقت, ہاں وہ قاف کے بعد آیا. ایگزیکٹلی, تو یہ تو متحرک ہی ہے نا, یہ سائلنٹ ہوا اور یہ ایڈیشن ہے, یہ فائل کا ہے, یہ تاؤل فائل بھی کہیں گے اس کو, وہی بات ہے. اگر میں کہوں نا کہ اس میں اگر میں خالی رزقت ہو, خالی, دیکھیں سبحان اللہ جملہ فعلیہ جو ہے نا وہ صرف ایک لفظ بھی جملہ ہو سکتا ہے, خالی ایک لفظ, رزقت ایک پورا جملہ ہے. کیا مطلب ہے اس کا, کیونکہ جملہ وہی ہوتا ہے نا جو آپ کو پوری سینس دے دے, تو یہ پوری سینس دیتا ہے آپ کو. کیا ہے اس کا مطلب شیبہ, اس جملے کا اگر میں خالی بولوں رزقت, کیا مطلب ہے اس کا؟ یہ ہے نا اس کا رزقت مونس واحد اور غائب کا. ہاں ہاں بالکل, میننگ کریں اس کا, رزقا کا کریں, چلے شیبہ رزقا کا میننگ کریں, رزقا کنفیوز کر دیا میں نے آپ کو کہ میرا نیٹ نہیں صحیح چل رہا, مجھے آواز نہیں آ رہی. ہمارے سے نیٹ اس ایک جو سکتے رہے, ٹھیک ہے, اس نے رسک کیا, ہاں اس ایک, اس ایک مرد نے رسک, شیبہ کنفیوز ہو گئی ہے. ہاں ہاں, ام سو سوری, نہیں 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 نہیں, ہاں رضا کا مجھے سمجھ آ رہی ہے, ہاں رضا کا نے رسک دیا, ہاں اس ایک مرد نے رسک دیا, پورا جملہ ہے نا, بات سمجھ میں آ رہی ہے نا, تو اس کو یہ جملہ بھی کہتے ہیں, یعنی اس میں فائل اور فیل دونوں موجود ہیں, فیل ہے رزق دینا اور فائل ہے اس نے دیا, اور اس میں کیا فائل ہے اگر میں آپ سے پوچھوں شیبہ کہ اس کے اندر کون سا فائل ہے, کیا فائل ہے, تو کیا بتائیں گے آپ مجھے؟ پتہ نہیں, اس سے بات کیا بتایا, نہیں رضا یا تو رضا قط کے ساتھ ہوگا نا, ہوا ہوگا رضا قا کا, کیا ہوگا اس کا, ہاں جی شیبا I'm so sorry, میں کنفیوز کر رہی ہوں, واپس کلیئر بھی کر, دیکھیں دیکھیں
मैं कह रही हूँ कि ये पूरा एक जुमला भी है, रज़ाका उस एक मर्द ने रिस्क दिया, ठीक। अब वो उस एक मर्द, मैं कहाँ से तर्जमा कर रही हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि ये मुज़क्कर का सीगा है तो मैं उसको उसने दिया कर रही हूँ, और मुझे पता है कि गायब का सीगा है तो इसलिए मुझे पता है कि हुआ वो लफ्ज है ना जो गायब के लिए यूज होता है, मुज़क्कर के लिए यूज होता है ना, एक ज़मीर है, तो ये इसके अंदर छुपी हुई है, यानी उस एक मर्द ने। और वैसे अगर उस एक मर्द कहना तो हुआ ही होता है ना उसके लिए ज़मीर जो होती है जी, ठीक है, बिल्कुल जी, समझ आ गई। हाँ, तो ये इसलिए ये जो पहला सुभान अल्लाह ये अरेबिक की स्पेशलिटी है, और कोई लैंग्वेज ऐसी नहीं है कि आप एक लफ्ज बोल के पूरा जुमला बोल दें ना। यानी उर्दू में, इंग्लिश में देखो, उर्दू में तर्जमा करने के लिए मैं कितने अल्फाज बोल रही हूँ, उस एक मर्द ने रिज्क दिया, 5-6 लफ्ज बोल रही हूँ सिर्फ एक लफ्ज का तर्जमा करने के लिए, ठीक है। एंड इवन इन इंग्लिश ही प्रोवाइडेड सस्टेनेंस या ही गेव सस्टेनेंस, ये होगा, 3 लफ्ज फिर भी लगेंगे, ही सस्टेन्ड, हाँ फिर भी 2 तो होंगे ना, आपको वो प्रोनाउन सेपरेट बोलना पड़ेगा और वर्ब सेपरेट बोलना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अरेबिक में एक ही लफ्ज जो है ना वो यानी वो प्रोनाउन भी उसके अंदर ही छुपा हुआ है और उस वर्ब भी उसके अंदर ही छुपा हुआ है, ठीक है, यानी वर्ब भी है और प्रोनाउन भी है। चाहे तो आप लगा भी सकती हैं आगे सेपरेट, यानी रज़ाकल्लाहु, अगर मैंने इस तरह कर दिया रज़ाकल्लाहु तो क्या तर्जमा करेंगे, अल्लाह ने रिस्क दिया, राइट। आप चाहें तो वाहिद ले आए उसका फाइल सेपरेट, लेकिन चाहें तो ना लेके आए, उसके अंदर भी मौजूद है इटसेल्फ, ठीक है। इस तरह रज़ाकत उस एक और, अच्छा अब मैं यहाँ पे तो आपको बता रही थी कि ये इसमें हम कहेंगे कि इसमें हुआ का जो है फाइल है, अच्छा यहाँ पर ना फिर वही बात है, 2 तरह से इसको एक्सप्लेन किया जाता है। अगर मैं पूछूं इसमें फाइल कौन है इस वाले में, तो इसमें ना कोई इसमें हाँ कोई कहता है कि ता है ये फाइल, क्योंकि इस ता से मुझे पता चला कि एक औरत की बात हो रही है ना, बात हो रही है, हाँ। तो इसलिए कुछ लोग कहते हैं कि ये ता जो है ये फाइल है, और कुछ कहते हैं कि हिया की जमीर फाइल है, दोनों तरह ठीक है, इट्स ओके, बस समझने की स्टाइल है, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो अभी जो नौशीन बात कर रही थी वो यही कह रही थी कि इसमें जो है ना पहले कितने कहे थे आपने, पांच। हाँ, क्योंकि फिर देखिए रज़क ना जो छठा होगा ना, हाँ, वो क्या होगा रज़क, ये साकिल होंगे, लाम कलमे पे साकिन आ गया, हाँ रज़क ना इस तरह आ गया, ठीक है। बाकी जो थे रज़क़त सब क़ाफ पे फतह आ रहा था, लेकिन पांचवे छठे पे आके वो चेंज हो गया, वो साकिन हो गया, और फिर आगे एंड तक वैसे ही चल रहा है, रज़क़ता रज़क़तुमा रज़क़ती रज़क़तुन्ना, सही वो आगे इस तरह से चले, क्लियर हो गया। टाइम तो हमारा लगा लेकिन मेरा ख्याल है कि क्लियर हो गए होंगे बहुत सारे कॉन्सेप्ट बहुत सारे लोगों के, इंशाल्लाह। ये जो जुमला बना है वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, तो ये जुमला इसमें होगा ना, क्योंकि ये मिम्मा, अब देखें इसमें मौसूल से शुरू हो रहा है, हाँ देखें जुमला, बिल्कुल जुमला इस्मिया ही इसको हम कहेंगे, क्योंकि जुमला इस्मिया जो है ना वो मुब्तदा और वो खबर करके हम उसको मौखर और वो हो जाता है, ठीक है। लेकिन जुमला फेलिया तो फेल से ही शुरू होता है, उसमें भी खैर मफ़ऊल हो सकता है मुकद्दम और मौखर उस तरह से हो सकता है जी, इसको शिबे जुमला नहीं कहेंगे, हाँ लेकिन नहीं शिबे जुमला तो सिर्फ ये है ना, लेकिन अगर पूरा उस जुमले को आपने कैसा जुमला कहना है, बिल्कुल ठीक आप कह रही है कि मिम्मा शिबे जुमला है, लेकिन ये पूरा जुमला क्या है वो बात बताए मुझे नाइला, पूरे जुमले को क्या कहेंगे आप, जो जर मजरूर से शुरू हो रहा हो, बस मुझे यही इन्फॉर्मेशन है कि वो शिबे जुमला होता है, आगे जो मर्जी आ रहा हो। अच्छा ठीक है चले, मैं आपको थोड़ा सा बस बता दूं, उसमें देखें हम जुमला की 2 कैटेगरीज है ना, कौन कौन सी है, जुमला इस्मिया और फेलिया, जुमला इस्मिया ठीक, और दूसरा है जुमला फेलिया जी, जुमला फेलिया ठीक हो गया। अच्छा जुमला इस्मिया के क्या पार्ट्स हैं, यानी मतलब क्या क्या होता है जुमला इस्मिया में जी, मुब्तदा और खबर, मुब्तदा और खबर, हाँ बिल्कुल ठीक है, 2 मेन पार्ट होते हैं, मुब्तदा, सॉरी मैंने सही नहीं लिखा, मुब्तदा
एक ता और एक दाल आगे आना चाहिए था, मुबतदा, मुबतदा प्लस खबर होता है इसमें, ठीक है, इससे मिलके जुमला इस्मिया बनता है। जुमला फेलिया में क्या पार्ट्स होते हैं उसके? जी जी फेल होता है, फाइल होता है, डेफिनेटली, हाँ, बस ये लाजमी पार्ट ये दोनों ही है, फेल होना चाहिए और फाइल होना चाहिए। जुमला फेलिया होगा तो फेल होगा, फेल होगा तो जुमला फेलिया होगा, और फेल खुद ब खुद तो नहीं हो सकता, कोई करने वाला चाहिए, फाइल चाहिए। जो मफ़ऊल है ना, दैट इज नॉट ऑलवेज रिक्वायर्ड, हाँ, कभी होता है कभी नहीं होता, तो ये तो मैंडेटरी पार्ट है ना, फेल और फाइल, ठीक है, और इसमें मैंडेटरी पार्ट है मुब्तदा और खबर, ठीक हो गया। अच्छा अब जो हम बात, आप जो कह रही है ना कि शिबे जुमला, ठीक है, अब फेल और फाइल में तो कोई मेरा ख्याल डाउट नहीं है ना, फेल तो एक वर्ब होगा और फाइल एक नाउन होगा, लाजिम है ना जी। अच्छा अब जो जुमला इस्मिया में मुब्तदा और खबर है ना, उसमें मुब्तदा जो है वो जाहिर है कि नाउन होगा वो भी, और खबर भी यानी इसम हो सकती है, खबर फेल भी हो सकती है, राइट। इस जुमला इस्मिया में थोड़ी सी डिटेल है, ठीक है नाइला, तो अब मुब्तदा जो है वो हम कह रहे हैं कि कोई इस्म होगा, और मुब्तदा मोस्टली क्या होता है, मारिफा होता है, मारिफा होते हैं, ठीक है, मारिफा होता है, और खबर मोस्टली नकीरा होती है, ठीक है, मोस्टली नकीरा होती है। अच्छा अब जो खबर है ना, खबर, खबर एक एक खाली एक इस्म भी हो सकती है खबर, ठीक है, जो खबर इटसेल्फ भी एक जुमला हो सकती है, सुभान अल्लाह, ठीक, और खबर शिबे जुमला भी हो सकती है, ठीक है जी। अच्छा अब जब मैं कह रही हूँ खबर जुमला भी हो सकती है, तो वो जुमला इस्मिया भी हो सकती है और जुमला फेलिया भी हो सकती है, ये जुमले के अंदर जुमला होगा, ठीक है, तो ये रज़क ना हम युन्फिकून ये खबर होगी। एक मिनट सुने, जरा सुने पहले बात, ठीक है। अच्छा जुमला मैंने आपको कहा कि जुमला इस्मिया फेलिया, अब मैंने कहा कि खबर शिबे जुमला भी हो सकती है, ठीक है, अब ये शिबे जुमला क्या है, शिबे जुमला जैसे आपने खुद कहा कि जार और मजरूर होता है, ठीक है, या ज़र्फ से भी होता है, जैसे इंदा, इंदा ज़र्फ है, तो ज़र्फ भी शिबे जुमला, अगर ज़र्फ से शुरू हो रहा हो जुमला, ठीक है, फिर भी हम उसको शिबे जुमला कहते हैं, उस उतने पार्ट को सिर्फ, पूरा जुमला शिबे जुमला नहीं होता, वो उतना पार्ट सिर्फ शिबे जुमला कहलाता है, ठीक है, और वो यानी जार मजरूर से हो तब भी उसको शिबे जुमला कहते हैं, और अगर वो ज़र्फ हो तब भी शिबे जुमला कहते हैं, ठीक। अच्छा तो अब ये यानी अगर इसको हम कहें कि ये शिबे जुमला है, ठीक है, तो इसका के अब आगे रज़क ना हम वो खर्च करते हैं, युन्फिक रज़क ना हम, हमने उनको रिस्क दिया, ये खुद पूरा जुमला फेलिया है, हमने उनको रिस्क दिया, युन्फिक उन, ये भी खुद पूरा जुमला फेलिया है, ठीक है। तो मिम्मा और यानी शिबे जुमला, यानी शिबे जुमला शुरू में आ तो सकता है उसकी इम्पोर्टेंस को शो करने के लिए, ठीक है, लेकिन ये खबर है और खबर मुकद्दम इसको बोलेंगे फिर, हाँ हाँ, और खबर शिबे जुमला की शक्ल में है, ठीक है, क्योंकि खबर भी कई शक्लों में हो सकती है जी। और अगर किसी दमायर से शुरू हो रहा है तो वो तो जुमला इसमें ही कहलाएगा ना, वो मुक्तदा बन के आएगा, अगर भी जमीर से शुरू हो रही है आयत, बिल्कुल हाँ हाँ, जुमला इसमें ही होगा, बिल्कुल जुमला इसमिया होगा, और वो चूंकि सारे दमायर मुक्तदा सॉरी मारिफा होते हैं ना, हाँ मारिफा होते हैं ना सारे जमायर, तो हमें कहते हैं कि मुब्तदा मारिफा होता है, तो वो फिर अप्लाई करता है उस पे, ठीक है, मारिफा है और इस्म है, ठीक है। चलें बहरहाल ये तो साइड बाय बातें थी, बस बेसिकली ये है कि हमें जुमले समझ ना आ जाए उसके मीनिंग को, ठीक है, और जी ये जुमला फेलिया हुआ, इसमें मिम्मा जो है आया है क्या मुकद्दम के तौर पे, लेकिन ये जुमले हाँ यानी, और यहाँ पे तो वैसे भी जो मतलब ये सिला मिन और माँ सिला भी यानी माँ इसमें सिला सॉरी हाँ इसमें मौसूल, हाँ इसमें मौसूल है, ठीक है, तो मिन के साथ मिलके वो आया, ये जब मिन जो है वो पहले आ जाता है तो फिर जोरदार का मफहूम, ये जोर का हाँ डेफिनेटली उसको लाए शुरू में, इसीलिए ना जोर पैदा करने के लिए, उसमें ताकीद के लिए, तो ये फेलिया ही जुमला कहलाएगा फिर,
क्योंकि जैसे वो मुकद्दम हो जाता है, खबर मुकद्दम हो गई या वो हो गया, तो मतलब जो उसका रूट है वो तो फिर फेलिया ही होगा ना। मैं बताऊंगी आपको इंशाल्लाह जी। अच्छा, और ये मीन बयानिया है ना जी नौशीन, इसमें एक क्वेश्चन मेरा ये था और दूसरा क्वेश्चन था कि इसमें जैसे युमिनूना बिलगैबी एक जुमला, युकीमूना सलाता दूसरा जुमला, और मिम्मा रज़क़नाहुम तीसरा जुमला, और बिल्कुल बिलगैबी युमिनूना इलैह के तौर पे आ गया, और फिर वो दोनों मातूफ के तौर पे मुरक्कब अत्फी बन जाएगा पूरा। बिल्कुल हाँ, अत तो हो रहा है ना तीनों तीनों जुमलों पे। जो है इसका अल्लज़ीना का सिला बनेगा ना, यानी अगर तो आप इसको अल्लज़ीना को, वो उन्होंने बताया था ना हामिर सुहेल साहब ने कि अल्लज़ीना इसमें मौसूल है, ठीक है, इसमें मौसूल है, और इसमें मौसूल मबनी होते हैं जमा वाले जो होते हैं, तो ये अब हमें पता नहीं है कि कौन सी हालत है, नजर तो नहीं आ रहा ना, हालत रफा है, नसब है, जर है, ठीक है। अगर इसको हालत रफा का समझे, ठीक, तो फिर यानी इसका हम एक मुब्तदा मान के शुरू में, क्योंकि अल्लाह जीना से शुरू नहीं हो सकता जुमला, क्योंकि इसमें मौसूल है ये, ठीक है, इसमें मौसूल है। जहां तक मेरा ख्याल है, ये अल्लाह जीना, मैं बताऊं ये मुत्तकीना की सिफ्त है। तो उन्होंने कहा था ना इस तरह भी ले सकते हैं, देखें उन्होंने कहा था इस तरह भी ले सकते हैं, अगर आपको इस, आप इसको हरफे जर मानते हैं, सॉरी हालत जर में माने, ठीक है, तो जो पीछे मुत्तकीन है वो हालत जर में है ना, ली की वजह से है ना, ली की वजह से हालत जर में है, तो वो भी मारिफा था, ये भी मारिफा है, तो हम इसको हालत जर का मानकर इसकी सिफत मान लेते हैं, बिल्कुल ठीक है, इस तरह भी कर सकते हैं, वो डिफरेंट एक्सप्लेनेशन है, आप किसी भी उसको फॉलो कर सकती हैं, ठीक है, थीके? तो और वैसे चूंकि ला भी था तो हम इसको हालत जर का माने, ठीक है, सिला को, कि ये इसकी सिफत है, और सिफत में फिर आगे जो उसका जो सिला है, इसमें मौसूल का जो सिला है, सिला और इसमें मौसूल मिलकर मुत्तकीन की सिफत बन रहा है, कि मुत्तकीन कौन होते हैं, वो जो ये करते हैं, ठीक है, इस तरह से वो पीछे से कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर वहां पे आप उसको स्टॉप करना चाहते हैं, उधर लिल मुत्तकीन पे स्टॉप करना चाहते हैं, तो फिर यहाँ पे उन्होंने कहा था क्योंकि मुब्तदा महजूफ भी हो सकता है, महजूफ का मतलब है हजफ किया हुआ, ठीक है, तो फिर उन्होंने कहा था कि हम एक मुब्तदा लगा ले, हम की जमीर एक मुब्तदा लगा के कि वो जो इस तरह करते हैं, ठीक है, थीके? तो इसको मुब्तदा कह दे, और फिर ये इसमें मौसूल और ये सारा सिला मिलके इसकी खबर बन जाता है, तो तब इसको आप पूरे को जुमला इस्मिया कह दें, इस तरह उन्होंने कहा था, ठीक है, ये मुब्तदा मान ले, ये मुब्तदा मान ले, ठीक है, मुब्तदा महजूफ भी हो सकता है, इसको मुब्तदा मान ले, और ये इसमें मौसूल और फिर आगे पूरा उसका सिला मिलके इसकी खबर बना, इस तरह फिर हम इसको कहेंगे, ठीक है, कि वो ऐसे लोग होते हैं जो ये करते हैं, और बाकी जो छोटे छोटे जुमले हैं, युमिनूना बिलगैब और युकीमूना सला, ये छोटे छोटे जुमले हरफ अतफ के तहत एक ही हो गए, वो यानी वो ये और ये और ये, ठीक है जी। और किसी को कुछ मेरा क्वेश्चन है कि खबर जो, अगर हम इसको खबर कहेंगे तो खबर तो नकिरा होती है, तो इसको नकिरा किस तरह से समझेंगे फिर? हाँ, आम तौर पे होती है ना, आम तौर पर होती है, हमेशा नहीं, खबर जुमला भी हो सकती है ना, और खबर जैसे मैंने कहा जुमला, तो जवेरिया अब देखो ये खबर जैसे आप कह रही है कि नकिरा होती है, तो वो तो एक इस्म होगा तो नकिरा होगी ना, यहाँ तो पूरा जुमला खबर के तौर पर आ रहा है, तो हम उस सूरत में इसको कहेंगे कि ये मत, और बल्कि उसकी जो हालत होती है वो मरफू होती है, तो ये महल अब कोई हालत रफा नजर आ रही है आपको, ये तो डिफरेंट चीजें आगे कितनी है, आप कैसे उसको कहेंगे कि हालत रफा में है खबर, नकिरा और हालत रफा में मोस्टली होती है, ठीक है, तो हम कहेंगे फी महल रफा, कोई रफा का कोई एक इसम तो नहीं है, ऐसे बोलेंगे ना, जुमला खबर जुमला फेलिया फी महल रफे, बिल्कुल जी, खबर जुमला फेलिया फी महल रफे, फी महल रफा, ठीक है, इस तरह फिर उसको हम कहेंगे कि उसका स्टेटस जो है वो रफा का स्टेटस है खबर होने की वजह से, ठीक है, लेकिन वो खबर महल्ले, मीम के ऊपर फतहा है या कसरा है, ये महल क्या है, ये महल मीम के ऊपर फतहा है,
فی محل رفع. اچھا وہ پہلی بار آ رہی ہے نا اتنی وکیبلریز، نہیں تو محل جگہ کو کہتے ہیں نا، محل کا لفظی مطلب محل، محل رفع، ہاں یعنی رفع کی جگہ پر، اس کی جگہ جو ہے نا وہ رفع ہے، ٹھیک ہے، محل رفع اس طرح سے، محل رفع، یعنی ہے وہ یعنی گاڑی وکیبلری ہے، باقی لوگ پریشان نہ ہو. لیکن یہ سن سن کے نا، ظاہر ہے پہلی دفعہ سنے تو وہ بڑی اسٹرینج بھی لگتی ہے، مشکل بھی لگتی ہے، سنیں گے تو پریکٹس ہوگی نا سننے کی. سمیہ ماشاء اللہ سے ہے، سمیہ بس نہ کر، بڑی ہمت سے، بڑی ہمت سے، بڑی ہمت سے، اور ابھی تک ہے ماشاء اللہ سے، نہیں تو کچھ دیر بعد لیو کر لیں گے تھا نا، تو میں چھوڑ دیتی تھی، ابھی میں نے کہا نہیں اب میں ٹک کے بیٹھوں گی. ماشاء اللہ، یہاں تک جب آپ کا ڈٹنا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول کرے اور آپ آگے بھی آئیں، کیونکہ دیکھو، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہماری کامیابی ہے کہ ہم یہ ٹرمز کو اگر کسی کو یاد نہ بھی رہیں اور لیکن وہ مطلب سسٹین کر رہا ہے ان کے ساتھ، تو یہ ایک دفعہ سنیں گے آپ کو مشکل لگے گی، دو دفعہ، تین دفعہ. اب عامر سہیل صاحب کے آپ جو لیکچر ماشاء اللہ سنیں گے، جیسے اکسا نے کہا تھا بہت ساری چیزیں میں بتاتے ہیں جو ہمیں نہیں سمجھ آتی، لیکن دیکھو اب میرے سے ڈسکس ہو رہی ہیں تو سمجھ سمجھ کے انشاءاللہ پھر آہستہ آہستہ ظاہر ہے فیملیئر ہونا شروع ہوں گے نا ہم ان سے یوز کر کر کے ان ٹرمز کو. ٹھیک ہے جی، اور کسی کو بھی سوال؟ جی مجھے تو لگتا ہے سب سے پہلے نام یاد کرنے چاہیے، کیونکہ نام سنتے ایک دم سے بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے، نام کو اچھی طرح سے سمجھ لے کہ یہ ہے کیا، اس کے بعد سمجھنا آسان ہو جاتا ہے. سمجھ ہے نا، مجھے لگتا ہے یاد ہمیں ہو ہی نہیں سکتے، مجھے شبہ جملہ اور گزرتے جا رہے ہیں کان سے، تو ان شاء اللہ یوز ٹو ہو جائیں گے. ایگزیکٹلی، بالکل، ان شاء اللہ، ان شاء اللہ. اچھا یہ ایک کوشچن اور، یہ جو جیسے اب غیبی ہے، یہ جملہ فیلیا ہے، جملہ فیلیا خبریہ کریں گے نا، کیا مطلب جملہ فیلیا خبریہ کا کیا مطلب؟ یعنی جملہ دیکھیں، ہاں دیکھیں، جملہ فیلیا خبر کے طور پر آ رہا ہے نا، جیسے میں نے کہا نوشین کہ اگر ہم یہاں پہ مبتدا ہم مان لیں ایک کہ یہ مبتدا ہے، تو یہ آگے پوری اس کی خبر ہے نا، پھر جو کچھ بھی آ رہا ہے وہ خبر جو ہے نا، وہ خبر کی اپنی ایک ڈیٹیل ہو سکتی ہے. ہاں تو یہ خبر، یہ جملہ فیلیا تو ہے، یہ اتنا جملہ فیلیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ خبر کے طور پر آ رہا ہے، تو شاید اسی کو ہم جملہ فیلیا خبر یا آپ کہہ رہے ہیں کہ جملہ خبر جو ہے نا وہ جملہ فیلیا ہے، اور جملہ فیلیا خبر. جی جی، اور ویسے یہ صلہ بھی ہے، اللہ زینہ کا اس میں موصول کا صلہ بھی، یعنی ایک ہی چیز کو آپ بہت طرح، ظاہر ہے بہت ساری سٹیٹس اس کے ہوتے ہیں، بہت ساری چیزوں سے آپ اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں، کمپلیٹ مل جائے گا، کیونکہ عطف بہت سارے آ رہے ہیں، وہ تینوں عطف مل کے، کہیں میں نے سنا تھا کہ وہ کمپلیٹ جب ہو جاتی ہے بات، پھر وہ صلہ بنتا ہے، جب تک عطف آتا رہتا ہے تو وہ انڈیویجول صلہ نہیں ہوتا. ہاں ہاں ڈیفینیٹلی، وہ سارا مل کے صلہ بنے گا یقیناً، وہ تو آدھی بات ہوگی نا. مجھے بھی ہے جی، آپ کہہ رہی ہیں اگر ہم لگائیں اور ہم کو مبتدا کنسیڈر کریں جی، ٹھیک ہے، لیکن اللہ زینہ کو بھی تو مبتدا کہا جا سکتا ہے، یہ بھی تو معرفہ ہے. نہیں، اللہ زینہ وہ جو، معرفہ بے شک ہوتے ہیں، لیکن وہ جو کون، وہ جو، یعنی اس طرح تو نہیں بات شروع کر سکتی نا آپ، ہم وہ جو اشارہ کو، ہم اسماء اشارہ کو تو مبتدا کہتے ہیں نا، ہاں موصول کو نہیں کہتے، اس میں موصول کو دیکھیں، موصول اور صلہ یعنی وہ مل کے، کیونکہ اس کا اعراب نہیں ہوتا کوئی، یعنی کیونکہ صلہ کا کوئی اعراب نہیں ہوتا، یہ بتایا تھا نا عامر سہیل صاحب نے، آئی ڈونٹ نو آپ نے سنی ہے ان کی، ان کا تو میں نے نہیں سنا، لیکن خود سے میرے ذہن میں ابھی یہ بات آئی ہے کہ اگر اسماء اشارہ مبتدا ہو سکتے ہیں تو اسماء موصولہ بھی تو معرفہ ہے، یہ کیوں نہیں ہو سکتے، کیونکہ یہ کمپلیٹ نہیں ہے نا اٹ سیلف. اوکے، اسماء اشارہ، ہاں مطلب وہ تو صلہ کے ساتھ مل کے کچھ بنیں گے، اس میں موصول اکیلا کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک، اس لیے ہم ہمیں اس کے پیچھے ماننا پڑے گا محذوف مبتدا کے طور پر، ٹھیک ہے. اوکے اوکے، جزاک اللہ بھیا کی، اور کسی کا کچھ ڈاؤٹ آتے ہیں برین میں؟ ہاں کوئی بات نہیں جی، جویریہ
नहीं नहीं कुछ नहीं, मुझे बस आपके 10-5 मिनट चाहिए होंगे, आप रिकॉर्डिंग अगर बंद कर दें तो, अगर कंप्लीट हो गया है। अच्छा ठीक है, हाँ ठीक है, बस फिर इंशाल्लाह इस पे अगर मजीद रहेगी तो मजीद बात कर लेंगे और उसको जोड़ के एक आयत की शक्ल में कर लेंगे, अलग अलग तो हमने उसको काफी डिस्कस कर लिया, ठीक है ना। चलें फिर जी। चले इंशाल्लाह। सुभानक اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم امين يا رب العالمين।